खेरड़ा ब्रेक हॉस्पिटल वहाँ से लेके आती हूँ। और फिजियोथेरेपी मैंने वहाँ पे अपने हमारे उधर है, मैंने वहाँ पे करवाई थी और एक बैटरी भी ला रखी है, उससे भी फर्क नहीं हो रहा। उल्टा देखो अच्छे से। दोनों हाथ पीछे करो, दोनों हाथ पीछे करो, शाबाश। ढीला छोड़ो शरीर। शाबाश। कमर में क्या दिक्कत है? मन के हिले हुए हैं। हाँ जी, मन के हिले हुए हैं। मन के लिए हाँ, करवट लो, मेरी तरफ मुंह करो, मेरी तरफ मुंह करके लेकर। हल्का सा नीचे, हल्का सा नीचे। करवट लेनी है इधर। शाबाश, वेरी गुड। ठीक है, ठीक हो। रोटेट, घुमाओ पूरी बॉडी को। इसको नहीं रोकना, इसको भी लेके ऐसे। और फिर जाओ, ऐसे जाओ, ये रो। क्या हुआ? कहाँ पे? कुछ नहीं हो रहा। घुमाओ पूरी बॉडी। करवट, घुमाओ गर्दन पे, उधर पैर सीधा नीचे वाला। वापस आ जाओ, और घुमाओ गर्दन पे। सांस छोड़ो, आ जाओ। अब बताओ कैसा लग रहा है? तो भी है। ऐसे टाइट रखोगे तो रहेगा ही। थोड़ी देर बाहर घूमो,